जिस दिन आजादी का सूरज भारत में आया होगा, लाल किले पर भारत का जब परचम लहराया होगा। जिस दिन भारत आज़ाद हुआ उस दिन देश के बच्चे बच्चे ने खुशियां मनाई थीं, लेकिन स्वर्ग में बैठे कुछ महान क्रांतिकारी शहीदों के बीच उस पल क्या माहौल था, अगली दो पंक्तियों में आप तक पहुंचाता हूं। जिस दिन आज़ादी का सूरज भारत में आया होगा, लाल किले पर भारत का जब परचम लहराया होगा। सबने सुभाष की आंखों से छलके आंसू पूजे होंगे, जब जय हिंद के नारों से धरती अंबर गूंजे होंगे। जब जय हिंद के नारों से धरती अंबर गूंजे होंगे। जिन माता ने जन्म दिया उन माताओं को भूल गए, भारत माँ की आज़ादी की खातिर फांसी झूल गए। कहीं किसी किताब में मैंने पढ़ा था कि आज़ाद के माता पिता बहुत गरीबी में जीते थे, उनको 2 वक्त का खाना भी बड़ी मुश्किल से नसीब होता था। तब आज़ाद के साथियों ने उनसे कहा था कि काकोरी कांड से लूटे हुए पैसों में से कम वो इतने पैसे तो अपने बूढ़े माँ बाप तक पहुँचा दें जिससे उन्हें 2 वक्त का खाना अच्छे से मिल सके। तब आज़ाद ने जो जवाब दिया था उससे यदि आपके रोंगटे भी खड़े हो जाएं, तो आज़ाद के इस जवाब के लिए मैं आपसे एक कमेंट चाहूँगा। उन्होंने कहा, जिस दिन तुम लोग मेरे माँ बाप को रोटी ना खिला सको उस दिन मुझे बता देना, मैं अपनी पिस्तौल में 2 गोली भर के जाऊंगा और अपने माता पिता के सीने में उतार आऊंगा। तब मुझे लिखना पड़ता है, जिन माता ने जन्म दिया उन माताओं को भूल गए, भारत माँ की आज़ादी की खातिर फांसी झूल गए। उन माताओं के आंचल में दूध उतर आया होगा, जब राजगुरु सुखदेव भगत ने राष्ट्रगान गाया होगा। जब खुदीराम से गले मिले तब बाहें फड़क गई होंगी। जिस वक्त यहाँ तिरंगा झंडा फहराया गया उस समय सभी लोगों ने एक दूसरे से गले मिले और एक दूसरे को बधाइयाँ दी थीं। वहाँ स्वर्ग में भी सब एक दूसरे की बाहें थामे एक दूसरे के गले मिल रहे थे। जब खुदीराम से गले मिले तब बाहें फड़क गई होंगी और आज़ादी के दीवानों की आंखें छलक गई होंगी। काला पानी की सज़ा में सावरकर को कोल्हू के बैलों की जगह जोता जाता था और जब तक पूरा तेल नहीं निकल जाता था तब तक उन्हें खाना तो छोड़िए पानी भी नसीब नहीं होता था साहब। यदि अगली 2 पंक्तियां आप तक पहुंच जाएं तो उनकी खुशियों में अपनी खुशियों को शामिल कीजिएगा। जब खुदीराम से गले मिले तब बाहें फड़क गई होंगी और आज़ादी के दीवानों की आंखें छलक गई होंगी। तब जेल सेलुलर से उस पल सब रक्त निशान हटे होंगे, जब सावरकर के कंधों से कोल्हू के जख्म मिटे होंगे। जब सावरकर के कंधों से कोल्हू के जख्म मिटे होंगे। जलियांवाला की हर गोली और लहू याद आए होंगे, काकोरी की लूट के किस्से फिर से दोहराए होंगे। सबको अपनी अपनी तकलीफें और यातनाएं फिर याद आई होंगी और सबने अपने अपने किस्से एक दूसरे से साझा किए होंगे। कविता की आखिरी 2 पंक्तियां आप तक पहुंचाना चाहता हूं। यदि पसंद आए तो इस कविता को अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर करके उन महान शहीदों को अपनी श्रद्धांजलि अर्पित कीजिएगा। जलियांवाला की हर गोली और लहू याद आए होंगे, काकोरी के लूट के किस्से फिर से दोहराए होंगे। काला पानी की तकलीफें फिर सबने बोली होंगी, रंग दे बसंती गाया होगा बातें सब भूली होंगी। रंग दे बसंती गाया होगा बातें सब भूली होंगी। रंग दे बसंती गाया होगा बातें सब भूली होंगी। इन्हीं पंक्तियों के साथ आप सभी को स्वाधीनता दिवस की बहुत बहुत शुभकामनाएं, बहुत बहुत बधाई। जय हिंद, वंदे मातरम।